In last lecture, we have to studied definition of derivative and integration. Okay. Next, formula on derivative and integration. First formula on derivative, first dy by dx of k is derivative of constant function. What is the derivative of constant function is? Zero. Okay. One. Every constant function's derivative is always zero. Next, integration of zero. What is the integration of zero? C, sir. Integration of zero is zero or C? C, sir. Okay, correct. C or K. K पे आप यूज कर सकते हो क्या C. Next second. D by dx of x. D by dx of x. Is equal derivative of x is a 1, okay? 1. Next, integration of 1. Integration of 1 is x plus c. Plus c. Reverse process of derivative. They ulta kya iska main kya karna hai main sirf iske plug jahan pe agar x ka derivative 1 hai to iska matlab 1 ka integration kitna hoga x hoga. Okay, next third number d by dx of kx is equal to k. Next, integration of kx. Integration of kx. Sorry, integration of only k, not kx. Huh? Integration of k dx. क्या होगा integration इसका? Kx plus c. Simple. If integration of one is x. Then integration of k, k means k is a constant, take k outside the integration, okay. Remaining part right as it is, integration of 1 dx is equal to k term as it is, integration of 1 is x. And after that we have to take a constant of integration c. Simple, isme kya karna hai, 1 ka integration to aapko malum hai x. Aur yahan pe k, k kya hai, constant hai na, k constant iska matlab k ko aap integration se bahar le sakte ho, okay. अगर k से k को इंटीग्रेशन से बाहर लिया तो कितना बचेगा, 1 ही बचेगा. तो 1 का इंटीग्रेशन कितना था, x आता है. ओके, तो k एज इट इज रखा, 1 का इंटीग्रेशन x को क्या हो जाएगा, kx हो जाएगा. और उसके बाद कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लिखना ही है हमें, हर फार्मूला फाइंड करने के बाद कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लिखना है, क्योंकि उसके बाद ही हमारा डेफिनेशन क्या होते हैं, प्रूव होते हैं. ओके, इसलिए प्लस से लिखना इसके बाद. बस समझ लेना, 1 असेल तर 1 से इंटीग्रेशन काय असतो, x. ओके, k
के एक्स घेतला पण के एक्स जर कन्सिडर केला के एक्स कन्सिडर केला के कॉन्स्टंट आहे तर म्हणून बाहेर घेतले की राहते वन वन इंडिकेशन काय तर एक्स घेत जायचं थोडस रायटिंग मध्ये प्रॉब्लेम आलेला आहे बिकॉज writing pad is not available now next x derivative of x raised to n derivative of x raised to n what is the derivative of x raised to n n into x raised to n, minus x raised to n minus जितने भी x के एग्जांपल रहते हैं उसमें हम क्या करते हैं यही फॉर्मूला यूज करते हैं ओके x raised to n का सपोज x raised to 9 है x raised to 9 दिया तो x next to 9 का डेरिवेटिव कितना आएगा n into x raised to n minus 1 तो मतलब क्या हो जाएगा 9 x raised to 8 x raised to 8 का derivative कितना आएगा 8 into x raised to 7 next derivative of x raised to minus 6 minus 6 x raised to minus 7 this is the derivative of x raised to minus 6 maximum हम formula ये use करते हैं अगर आपको x raise to n पावर दी हुई है और उसका इंटीग्रेशन आपको डेरिवेटिव निकालना है तब कि नेक्स्ट इंटीग्रेशन ऑफ x raise to n तो इसका हम रिवर्स में नहीं ले रहे हैं सेपरेट इसका इंटीग्रेशन लेंगे x raise to n का इंटीग्रेशन जो हमें हर एग्जांपल में यूज करना है जहाँ जहाँ पे x आया वहाँ पे यूज करना है इफ इफ x इज अवेलेबल इन योर एग्जांपल देन वी हैव टू यूज द दिस फार्मूला x raise to n what is the integration of x raised to n is x raised to n plus 1 right x raised to n plus 1 upon n plus 1 jitni power aayegi wahi kya hoga uska denominator hoga okay plus c तो बताओ मुझे अभी x raise to 2 का इंटीग्रेशन कितना आएगा उसके बाद x raise to 2 x cube by 2 plus 1 इसमें सिर्फ क्या करना है पावर में 1 ऐड करना ओके पावर मुझे लगता है क्या करना है 1 ऐड करना है 2 plus 1 का आंसर 3 x raise to 3 upon 3 जोड़ी पावर है तो जोड़ी क्या करना है डिनोमिनेटर लगाएं नेक्स्ट इंटीग्रेशन ऑफ x raise to 9 is integration of x raised to 9 x here power is 9 x raised to 10 add 1 in power 9 plus 1 9 plus 1 kya hai 10 x raised to 10 upon 10 next x raised to minus 2 x raised to minus 2 what is the integration of x raised to minus 2 is minus 1 upon x x raised to minus 1 upon minus 1 otherwise minus 1 upon x aise bhi aap likh sakte ho isko okay yahan pe power minus 1 hai aap denominator mein likhe jaoge to kya ho jayega ki power uski x raised to 1 idhar baba x raised to minus 2 se integration kehta na kya na x raised to minus 1 par minus 2 plus 1 hai to add karna na apan tama kya bole minus 2 plus 1 kaite minus 1 and denominator la same kaina minus 1 enar minus 1 is upon x x raised to minus 1 denominator katlo kaina re x karne je power ka positive hoile
नेक्स्ट डी रेस टू एक्स ई रेस टू एक्स डेरिवेटिव ऑफ ई रेस टू एक्स e raised to x e raised to x as it is derivative of e raised to x is e raised to x as it is similarly integration of e raised to x is as it is e raised to x isme koi change nahi hai as it is likhna hai ki uske baad in 6 number d by dx of d by dx of log x d by dx of log x is equal to what is the derivative of log x is 1 upon x x okay then integration of 1 upon x is integration of 1 upon x dx Kainer, one of the x's. तुम्ही तो मनोर x raised to n सब formula के use कराए करते हैं मनोर x raised to n सब. वाट try करा x raised to n सब use करन. काय तो x raised to n सब use किला formula. If we take x from denominator to numerator, here the power of x it will be changed plus to minus 1. Okay, then x raised to minus 1. Integration of x raised to minus 1 is infinity. This infinity. Therefore, integration of 1 upon x is equal to log x because derivative of log x is 1 upon x. Then integration of 1 upon x is a log x. अगर x के पावर 1 है डिनोमिनेटर में x के पावर 1 है तब हमें क्या करना है log यूज करना है दूसरी कौन सी पावर होगा अगर प्लस 2 है माइनस 2 कुछ भी चलेगा लेकिन डिनोमिनेटर में x की पावर 1 नहीं चली डिनोमिनेटर में ओके तो यहाँ पे क्या आ जाएगा इसका इंटीग्रेशन log x plus c log x plus c आया समझ में अगर देखो अगर डिनोमिनेटर में x की पावर 1 है मतलब आपने अगर ये फार्मूला यूज किया x raised to minus 1 का x raised to minus 1 मतलब क्या हो जाएगा x raised to minus 1 plus 1 मतलब 0 हो जाएगा ना x raised to 0 और डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा 0 तो इसका मतलब क्या हो जाएगा इनफिनिटी तो आप यहाँ पे ये फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते तो ये फॉर्मूला कब नहीं यूज कर सकते तो आप इसके लिए आपको कंडीशन होगी वन कंडीशन एन इज नॉट इक्वल टू माइनस वन एन इज नॉट इक्वल टू माइनस वन उसके लिए ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं होगा तो ये नहीं होगा तो कौन सा अप्लाई होगा तो लॉग का होगा मतलब लॉग का फॉर्मूला कब यूज करना है वो भी आपको यहाँ पे समझ में आएगा जब आप लगाए करते लॉग का फॉर्मूला कभी यूज कराए थे कशन ठरवणार तुम्ही एन काय पाहिजे नॉट इक्वल टू माइनस वन पाहिजे ना माइनस वन सोडून दुसरे कोणती वैल्यू असू द्या तो त्यावेळेस तुम्ही हा फॉर्म्युला अप्लाय करायचा एक्स रेस टू एन प्लस वन अपॉन एन प्लस वन ओके आता तुम्ही बघायचं एक्स रेस टू म्हणजे मायनस वन असेल म्हणजे एक्स ची पॉवर जर डिनॉमिनेटरला एक्स एन ची पॉवर वन असेल तर काय करणार लॉगचा फॉर्म्युला यूज करायचा तर सपोज एक डिनॉमिनेटर मध्ये वन अपॉन एक्स स्क्वेअर दिलाय लिहितो एक एक्झाम्पल One minute.
सपोज इंटीग्रेशन वन अपॉन एक्स स्क्वायर है dx, तो आप यहाँ पे log का डेरिवेटिव log में नहीं लेना इसको, तो इसका आप आंसर ऐसे नहीं लिख सकते log ऑफ एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या रहता है, log x रहता है, तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन आप ऐसे नहीं लिख सकते log x स्क्वायर, ओके ऐसा नहीं है इसमें, क्योंकि इसमें स्टैंडर्ड फॉर्मूलेज है। तो इसमें क्या इसकी कंडीशन क्या है, x इज इक्वल पावर ऑफ x इज इक्वल क्या चाहिए, वन चाहिए यहाँ पे डिनोमेटर में, सिर्फ उसके लिए आप फॉर्मूला यूज कर सकते, मतलब यहाँ पे n है ना, n इज इक्वल टू माइनस वन ही चाहिए x की पावर, यहाँ पे n लिखते हैं ना n, तो मतलब ये n क्या चाहिए, माइनस वन होगा तभी log होगा, नहीं तो अदर टाइम में log नहीं ले सकते आप। सपोज यहाँ पे वन अपॉन एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन इसका इंटीग्रेशन क्या रहता है, ये फॉर्मूला में अप्लाई करना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो इंटीग्रेशन एक्स रेस टू माइनस टू माइनस टू डी एक्स, तो इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, एक्स रेस टू माइनस वन अपॉन माइनस वन। सपोज वो इंटीग्रेशन वन अपॉन एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब है, तभी भी सेम फॉर्मूला यूज करना है, क्या करना है हमें, वो डिनोमीटर का एक्स तो है ना वो ऊपर न्यूमरेटर में ले लो, डिनोमीटर मतलब एक्स क्या करा जाए न्यूमरेटर लगे, तो क्या बोले एक्स रेस टू माइनस थ्री डी एक्स यूज कर, देन यू हैव टू यूज दिस फॉर्मूला एक्स रेस टू माइनस थ्री प्लस वन, माइनस थ्री प्लस वन मतलब माइनस टू अपॉन माइनस टू, ओके एक्स रेस टू माइनस थ्री का इंटीग्रेशन क्या आएगा, एक्स रेस टू माइनस टू अपॉन माइनस टू। समजलं तुम्हाला लॉग कधी घ्यायचं आणि कधी घ्यायचं नाही हे समजलं का? हॅलो सर, काय बोला की सर, असं पण होऊ शकते की एक्स च डेरिव्हेटिव्ह वन आहे म्हणून लॉग एक्स घ्यायचा, डिनॉमिनेटर मध्ये एफ ऑफ एक्स, न्यूमरेटर मध्ये एफ डॅश ऑफ एक्स, आणि त्याचं इंटिग्रेशन म्हणजे त्या फंक्शन चा लॉग, हो ते फॉर्म्युला आहे की पुढे पण चालेल, पण डायरेक्ट आपल्याला भेटते ना डायरेक्ट, इथंच काय रिव्हर्स प्रोसेस ऑफ डेरिव्हेटिव्ह इथून इथे मिळते, फक्त मी कधी सांगितलं म्हणजे कधी यूज करायचं नाही आणि कधी यूज करायचं ते सांगितलं, तुम्ही ते डायरेक्ट इथून घेऊ शकता ना, त्यामुळे काय एफ डॅश ऑफ एक्स आपण एफ ऑफ एक्स घ्यायची गरज नाही तसं काय। ऍक्च्युअली मध्ये हा फॉर्म्युला फर्स्ट येतो, नंतर तो फॉर्म्युला हे होतो ना एफ डॅश ऑफ एक्स आपण एफ ऑफ एक्सचा, ते एक्झाम्पल सॉल्व्ह करण्यासाठी मी यूज करायचं तो फॉर्म्युला। लॉग ऑफ एक्स काय ते वन अपॉन एक्स, वन अपॉन एक्स इंटिग्रेशन काय असणार लॉग एक्स। आता नेक्स्ट बघा, फॉर एक्झाम्पल वन अपॉन एक्स प्लस वन असेल, हिअर ऑल्सो एक्स पॉवर ऑफ एक्स इज वन, देन इंटिग्रेशन ऑफ वन अपॉन एक्स प्लस वन इज ऑल्सो लॉग ऑफ एक्स प्लस वन प्लस सी, जे डिनोमिनेटर मध्ये एक्सची पॉवर जर वन असेल तर लॉग मध्ये घ्यायचं, अदरवाइज तुम्ही एक्स रेस टू एन चा फॉर्म्युला यूज करू शकता। नेक्स्ट डी बाय डी एक्स ऑफ ए रेस टू एक्स डी एक्स, ए रेस टू एक्स डेरिव्हेटिव्ह काय असतो, ए रेस टू एक्स लॉग ए, ए रेस टू एक्स लॉग ए, माझी इंटिग्रेशन काय येणार मग, इंटिग्रेशन ऑफ ए रेस टू एक्स डी एक्स, इंटिग्रेशन ऑफ ए रेस टू एक्स, म्हणजे ए रेस टू एक्स चा डेरिव्हेटिव्ह काय, ते ए रेस टू एक्स आपण इंटू लॉग ए ना, इथं ए रेस टू एक्स डी एक्स काय येणार, ह्याच्या उलट करायचे, त्यामुळे हे लॉग ए फक्त तिकडे डिवाइडला घेऊन जा, काय येणार मग ए रेस टू एक्स अपॉन लॉग ए, प्लस नेक्स्ट डी बाय डी एक्स ऑफ, डी बाय डी एक्स ऑफ ए रेस्ट एक्स झाला, ए रेस्ट एक्स झाला लॉग एक्स झाला, ओके
नेक्स्ट साइन एक्स डिवाइड एक्स ऑफ साइन एक्स डिवाइड ऑफ साइन एक्स इज अ कॉस एक्स दैट इंप्लाइज इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स dx इज इक्वल टू साइन एक्स साइन एक्स प्लस सी नेक्स्ट डी बाई डी एक्स ऑफ साइन एक्स नंतर काय ते कॉस एक्स इज इक्वल टू डेरिवेटिव ऑफ कॉस एक्स काय ते मायनस साइन एक्स If derivative starting from C, then it's a derivative in negative sign. Okay. जर derivative C ने start असेल तर जर derivative काय तो minus येतो. Okay. Therefore next integration of sin x. Integration of sin x dx is equal to derivative of sin x is a minus integration of sin x is minus cos x plus इंटीग्रल डेरिवेटिव ने कसं स्टार्ट लक्षात ठेवतो आपण मायनस साइन इफ डेरिवेटिव स्टार्टिंग फ्रॉम सी देन इट्स अ डेरिवेटिव इज मायनस इफ इंटिग्रेशन इज स्टार्टिंग फ्रॉम ई सी देन इट्स अ इंटिग्रेशन इज मायनस इन मायनस साइन म्हणजे द आंसर सोल्यूशन द इंटिग्रेशन काय आहे ते मायनस मध्ये येतं सी येतं सी स्टार्टिंग फ्रॉम सी इंटिग्रेशन ऑफ एनी फंक्शन इज स्टार्टिंग फ्रॉम सी देन इट्स अ इंटिग्रेशन इज इन मायनस साइन जर सी आन्सर आणणार आन्सर जर सी मध्ये असेल तर त्याचे इंटिग्रेशन काय असेल मायनस साइन मध्ये असेल नेक्स्ट डी वाय डी एक्स ऑफ सॉरी डी बाय डी एक्स ऑफ साइन झालं कॉस झालं त्यानंतर काय टॅन आहे टॅन एक्स इज इक्वल टू Derivative of tan x is 6 square x. Derivative of tan x is 6 square x. Next up, integration of 6 square x. Tell me the integration of 6 square x is. tan x reverse process highest voltage lens of tan x plus c next d by dx of cot x is minus cos x square x then integration of cos x square x is equal to minus cot x then the next d by dx of sec x derivative of sec x is sec x into tan x integration of sec x into tan x dx is equal to sec x next d by dx of cosec x derivative of cosec x is a minus cosec x into cot x
integration of cosec x into cot x dx is equal to minus cosec x. इधर रिवर्स प्रोसेस में जाता है. नेक्स्ट रहा कौन सा डेरिवेटिव है इसमें, और कौन से डेरिवेटिव इंटीग्रेशन रहेंगे देखो वो लिख के कल मुझे बताओ वो कौन से मतलब ये हमने अभी तक इंटीग्रेशन नहीं लिया इसका, टेन एक्स का इंटीग्रेशन तो क्या था वो मुझे बताओ कल. उसके बाद इंटीग्रेशन ऑफ कॉट एक्स इसको मालूम है तो बता सकते हो, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं बता, अभी बताए तो भी चले. इंटीग्रेशन ऑफ टेन एक्स इंटीग्रेशन ऑफ कॉट एक्स log x integration of log x integration of log x then. Integration of log x ye teen integration mode sanga kay the. Stuff here. Next lecture start at 2 PM. 2 PM to 3, and after that 3:15 to 4:15. Another madam will take lecture from 3:15 to 4:15, and again. Hello, sir.